अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना विलेज टीवी में खुशामदीद। मैं हूं हाफिज़ औरंगज़ेब। जैसा कि आप जानते होंगे कि मैं एज ए फार्मर काम करता हूं और इंशाल्लाह आज ठीक 1 महीने बाद मैं धान की फसल काश्त करूंगा। तो धान की पनीरी तैयार करने के लिए मैं जरा आपके अपने खेतों में जा रहा हूं और उसके फ्लड करूंगा। तो उसके लिए ज़रूरी जो अशिया थी वो मैंने साथ ले ली हैं। ये पाइप मीटर इंजन को कूल रखने के लिए, ये साथ उसका पटा है, ये हमने डीजल लिया है, ये 2 बैलेंस लिए हैं। उधर पानी नहीं है तो लड़के से पानी भर के मीटर में डालेंगे, उसके बाद पानी चढ़ना होगा। तो उसके बाद ये चाबी, ये रेंच इधर लगाओ, ये चाबी रख लिया और ये साथ रेंच है और ये पानी डालने के लिए हम इस तरीके से पानी बंद पड़ा हुआ है और आज हम इसे स्टार्ट करेंगे और पहली से रात करेंगे। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये डिलीवरी बार है, इसमें थोड़ा सा कचरा आया हुआ था, ये अब तेल आना शुरू हो गया। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये इधर तेल आ रहा है, प्रेशर से आ रहा है तेल बिल्कुल। अब ये हम एटोमाइजर का पाइप लगाएंगे से।
हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और हमारी इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। अब हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।